एक्चुअली हम लोग सतर्क रह सकता है, ताकि फसल तो खाता है, कभी कभी हम लोगों को जंगल सामने, बस्ती के सामने एकदम टच में, बाउंड्री में, अगर हम लोगों को वो पता चलता है तो शायद हम लोग वहां से भाग सकता है, मतलब जान का थोड़ा सेफ हो सकता है। ये अच्छा बात है। और ऐसा एक जगह नहीं, अब सक्सेस हुआ तो 3-4 जगह रख देने से और अच्छा, क्योंकि आती एक वन साइड से नहीं आता है, चारों तरफ से आता है। अब तो चारों तरफ खुला खुला ही है।